Welcome all in economics class. We already have read in the first module about the measures of central tendency, and we have read how can we calculate arithmetic mean in the individual series and discrete series. Now in this module 2 we will study about the calculation. Welcome all in economics class. In the module 1st, we have started our chapter central tendency, and we already have read about the calculation of arithmetic mean in the discrete series and in individual series. Now in this module 2nd, we will study about the calculation of arithmetic mean in continuous series. Continuous series, we also call it frequency distribution series. In the case of continuous series, as you all know, items are classified into different class intervals, and there are three methods of calculating mean in this continuous series. The process of calculation of arithmetic average in a continuous series is the same as we read in the discrete series. You can see here there are three methods of finding the arithmetic mean in the continuous series. First of all, we are having the class intervals, ranges हमारे पास में होती है. हम ranges और या class interval का midpoint, so first of all find out करेंगे. Midpoint series हमारे पास में आ जाएगी, और जब मिडपॉइंट सीरीज मिडपॉइंट्स हमारे पास में आ जाएंगे क्लास इंटरवल्स के, देन देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन द कंटीन्यूअस सीरीज एंड द डिस्क्रीट सीरीज. द सेम मेथड वी फॉलो इन द कैलकुलेशन ऑफ कंटीन्यूअस सीरीज. फर्स्ट इज द डायरेक्ट मेथड, द सेम फॉर्मूला दैट वी हैव रेड इन द डिस्क्रीट सीरीज. एक्स बार इज इक्वल्स टू समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी मल्टीप्लाई by midpoints. M is the midpoint. Then we divide it by the summation of frequency. In the second shortcut method, or we can call it assumed mean method, x bar is equals to a plus summation of frequency multiply by deviation. तो इसमें हम सबसे पहले deviation निकालेंगे, and then sum total करके हम फ्रीक्वेंसी के समेशन से डिवाइड कर देंगे. द सेम फॉर्मूला वी फॉलो इन दिस केस. एंड थर्ड इज द स्टेप डेविएशन मेथड. इन दिस द सेम फॉर्मूला, एक्स बार मीन इज इक्वल्स टू ए प्लस समेशन ऑफ एफ डी डैश एक्स. डी डैश एक्स इज द स्टेप डेविएशन. स्टेप डेविएशन को हम फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई करके सम टोटल फाइंड आउट करते हैं, देन वी डिवाइड इट बाय समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसीज एंड मल्टीप्लाई बाय सी. सी एज यू ऑल नो इट इज द कॉमन फैक्टर. फर्स्ट ऑफ ऑल इन दिस क्वेश्चन वी विल solve the arithmetic mean. We will find arithmetic mean by using the direct method. This is the formula of the direct method. As you all know, simply we are having the class intervals are given, class intervals and the frequencies. Frequencies and class intervals are given. हम सबसे पहले class intervals को mid values में change कर लेंगे. We all know कैसे हम mid values में change करते हैं. This is the formula L1 plus L2 डिवाइड बाई 2. इस फॉर्मूला को यूज में लेकर के हम मिड वैल्यूज फाइंड आउट कर लेंगे. तो मिड वैल्यूज हमारी होगी 5, 10 टू 20 की होगी 15, 20 टू 30 की 25, 30 टू 40 की 35 एंड 40 टू 50 45. देन सिंपली वी मल्टीप्लाई द फ्रीक्वेंसी बाय मिड वैल्यू. m इज फॉर द मिड वैल्यू. इसको हम मिड वैल्यू के लिए यूज में ले रहे हैं m को. तो ये हमारी फ्रीक्वेंसी है, मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे हम, एंड वी विल फाइंड द मिड वैल्यूज मल्टीप्लाई बाय द फ्रीक्वेंसी. वी विल गेट द 180, देन हियर 350, अगेन 350, एंड इन द लास्ट वी विल गेट द 360. अब हम समेशन निकाल लेंगे. समेशन ऑफ एफ एम इट विल बी, इन सबको जब हम ऐड कर देंगे वी विल गेट
2, 6, 5. And also here we have to find out the summation of frequency. Summation of frequency also we have to find out, क्योंकि हमें formula में इसकी need है. तो summation of frequency here is the when we add all these we will get the 49. Now we will put the values in the formula and we will get the mean. 1, 2, 6, 5 divide by 49. Sigma FM is here, sigma F is here, and we will get the answer 25.89. Second method of finding arithmetic mean in continuous series is shortcut method. Shortcut method, in this class intervals are given. We are doing an illustration here. Frequencies are given. First of all, we will find out the summation of frequencies. Summation of frequencies, हम इन सबको ऐड करेंगे तो वी विल फाइंड 140. देन हमें क्लास इंटरवल गिवन है, हम मिड वैल्यूज फाइंड आउट कर लेंगे. 5, 15, 25, 35 and 45. दीज आर द मिड वैल्यूज जो कि हमने इन क्लास इंटरवल्स के यहाँ पे फाइंड आउट किए. इसके बाद जो प्रोसेस है वो बिल्कुल सेम है जैसा हमने डिस्क्रीट सीरीज में फॉलो किया था. डेविएशन मालूम करेंगे. डेविएशन हम किससे निकालेंगे? m माइनस a. m इज द मिड वैल्यू. तो 5 माइनस हम इसमें एज्यूम्ड मीन कर लेंगे. तो एज्यूम्ड मीन हम मिड वैल्यू सीरीज में से लेंगे. मान लीजिए हमने 25 को एज्यूम्ड मीन कर लिया है, मान लिया है a इज इक्वल्स टू 25. तो यहाँ पर हमने 25 ले लिया है. एम माइनस ए करके डेविएशन हम फाइंड आउट करेंगे एंड वी विल फाइंड 5 - 25 इज -20, -10, 0, देन 10, देन 20. तो ये हमारे डेविएशन की वैल्यूज आ गई. माइनस साइन वे पुट हेयर एंड दीज आर इन द प्लस. अब हमें फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई करना है डेविएशंस को. तो ये फ्रीक्वेंसी सीरीज है, फ्रीक्वेंसी है हमारी, ये डेविएशन है. वी विल मल्टीप्लाई बोथ ऑफ देम एंड वी विल गेट द, वी पुट द नेगेटिव साइंस. जो भी नेगेटिव साइन है वो हमें यहाँ पर पुट करने हैं. -400, -240, देन 0, देन 360 एंड 400. तो ये दोनों पॉजिटिव वैल्यूज हैं, ये दोनों नेगेटिव वैल्यूज हैं. हम जब इनको सॉल्व करेंगे देन वी विल फाइंड द समेशन ऑफ एफ डी एक्स एंड when we calculate it, it will be 120. Now we put the values, we have got all the values and we put in the formula. A plus, तो A हमारा है यहाँ पे 25 plus sigma f dx है 120 divide by sigma f is 140. तो x bar की value जब हम इसको सॉल्व करेंगे then हेयर x बार की वैल्यू जो है वो हमारे पास में आएगी 25.86 एंड दिस इज द मीन वैल्यू दैट वी हैव फाइंड इन द कंटिन्यूस सीरीज बाय यूजिंग द शॉर्टकट मेथड. थर्ड मेथड इज द स्टेप डेविएशन मेथड फॉर फाइंडिंग द अरिथमेटिक मीन. इन दिस वी विल डू द सेम प्रोसेस दैट वी हैव डन इन द अर्लियर मैथड्स. सबसे पहले वी विल फाइंड आउट द मिड वैल्यूज. तो 5, ये एक इलस्ट्रेशन गिवन है, हम इसके मिड वैल्यूज निकाल लेते हैं. सबसे पहले तो 25, 35, 45 and 55, ये जो हमारे क्लास इंटरवल गिवन थे हमें मार्क्स के, इनको हमने पहले मिड वैल्यूज में कन्वर्ट कर लिया. देन वॉट वी डू, हम डेविएशन फाइंड आउट करेंगे. डेविएशन के लिए हमें एज्यूम्ड मीन पहले यहाँ पर एज्यूम करना होगा मीन को. तो वो हम मिड वैल्यू सीरीज में से करेंगे और मिड वैल्यू में से हम किसी भी नंबर को, मान लीजिए हम ए को यहाँ पर एज्यूम्ड मीन एज्यूम कर लेते हैं. 25 को हम एज्यूम्ड मीन मान लेते हैं. अब इससे हम डेविएशन कैसे मालूम करेंगे? m माइनस ए करके. m इज द ये मिड वैल्यूज. m माइनस ए इज 25. 5 - 25 इट विल बी -20, देन -10, देन 0, 10, 20 एंड 30.
these values will get negative sign हम यहाँ put करेंगे and फिर हम step deviation find out करेंगे. step deviation find out करने के लिए हम क्या करेंगे, dx से हमारा deviation को divide कर देंगे common factor से, ऐसा number जिससे ये सारी values divide हो रही है. तो c हमने मान लिया यहाँ पर c is equals to हम यहाँ 10 ले लेते हैं, 10 से इन deviation की values को divide कर देंगे, then we will get 20 डिवाइड बाय 10 माइनस 2. नेगेटिव साइंस हमें यहाँ पुट जरूर करने हैं एंड 10 से डिवाइड करने पर हमें ये वैल्यूज मिलेगी. तो ये हमारा काफ़ी इजी हो जाता है मेथड, स्टेप डेविएशन मेथड, क्योंकि इसमें डिजिट्स अपने आप से, अब यहाँ पे हमने डिवाइड किए तो स्मॉल हो गए हैं, स्मॉल वैल्यूज हो गई हैं. नाउ इट इज़ वेरी इजी टू मल्टीप्लाई बाय फ्रीक्वेंसी. तो फ्रीक्वेंसी से अब हम स्टेप डेविएशन को डी डैश एक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे. तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी आर हेयर और ये हमारी डी डैश एक्स है. 5 2 10 देन 3 1 3 माइनस साइन 12 मल्टीप्लाई बाय 0 is 0 10 देन 10 एंड अगेन 5 3 15. ये वैल्यूज हमारे पास में आ गई हैं और जब हम इनका टोटल करेंगे तो वी विल गेट द समेशन ऑफ एफ डी डैश एक्स एंड इट विल बी, ये प्लस की डिजिट्स हैं और ऊपर माइनस की है. जब हम इनको कैलकुलेट करेंगे वी विल गेट प्लस 22. तो यहाँ पे हमारे पास में समेशन ऑफ एफ डी डैश एक्स आ गया. ए हमने 25 लिया है, सी इज 10 एंड द समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी ये भी हमें हमारे फॉर्मूले में नीड है इसकी, इससे हम फाइंड आउट करेंगे, समेशन कर देंगे फ्रीक्वेंसी की तो हमारे पास में वैल्यू आ जाएगी 40. तो दीज आर द सम वैल्यूज. यहाँ पर हम ए हमने लिया है 25 एंड सी इज इक्वल्स टू 10 और ये वैल्यूज हमारे पास में है. वी पुट दीज वैल्यूज इन द फॉर्मूला. आई एम रबिंग दिस बिकॉज देयर इज लेस स्पेस. हम फॉर्मूला में सारी वैल्यूज पुट कर देते हैं यहाँ पे एंड देन वी विल सॉल्व. फॉर्मूला है हमारा एक्स बार इज इक्वल्स टू ए प्लस समेशन ऑफ एफ डी डैश एक्स डिवाइड बाय समेशन ऑफ एफ मल्टीप्लाई बाय सी. ए है हमारा 25 प्लस दिस वैल्यू 22. समेशन ऑफ एफ डी डैश एक्स हमें यहाँ पुट करनी वैल्यू, देन समेशन ऑफ एफ इज 40 एंड मल्टीप्लाई बाय सी. सी इज 10, कॉमन फैक्टर हमने 10 लिया था. तो ये वैल्यूज जब हमने यहाँ पुट कर दी, नाउ वी विल सॉल्व दिस वैल्यू एंड वी विल गेट द एक्स बार इज इक्वल्स टू 30.50. सो दिस इज द मैथड ऑफ स्टेप डेविएशन मैथड बाय विच वी विल कैलकुलेट द अरिथमेटिक मीन इन द कंटिन्यूस सीरीज. समटाइम्स इन द क्वेश्चंस क्यूम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन सीरीज गिवन एंड व्हाट वी डू इन दैट एंड वी हैव टू फाइंड आउट द अरिथमेटिक मीन. तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, क्यूम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को कन्वर्ट कर लेंगे सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन सीरीज में. तो सिंपल वी ऑल नो लेस देन सीरीज है जैसे. तो हमारे पास में मान लीजिए यहाँ फ्रीक्वेंसीज गिवन है, यहाँ मार्क्स गिवन है. लेट अस टेक दिस एग्जांपल और यहाँ पे मान लीजिए कुछ भी फ्रीक्वेंसी हमारी गिवन है. तो हम सबसे पहले लेस देन सीरीज को सिंपल फ्रीक्वेंसी सीरीज में चेंज कर लेंगे एंड वी ऑल नो लेस देन 10 इट मीन्स इट इज 0 to 10 देन इट विल बी 10 to 20 लेस देन 20 देन हम इसको कंटिन्यूस सीरीज बना लेंगे 20 to 30 30 to 40 एंड 40 to 50. इस तरह से सबसे पहले हम क्यूम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी सीरीज को सिंपल फ्रीक्वेंसी सीरीज में कन्वर्ट करेंगे और फिर हमारे पास फ्रीक्वेंसी गिवन है और हम सेम फॉर्मूलाज दैट वी हैव रेड अर्लियर वो सारे यूज में लेकर के यहाँ पर अरिथमेटिक मीन फाइंड आउट करेंगे. इसी तरह से इफ मोर देन सीरीज गिवन है यहाँ पे, मान लीजिए क्यूम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी सीरीज हमारे पास में इस तरह से गिवन है, मोर देन जीरो मोर देन 2 मोर देन 4 मोर देन 6 इस तरह की सीरीज अगर हमारे पास में गिवन है और वी हैव टू फाइंड आउट द अरिथमेटिक मीन देन फर्स्ट वी कन्वर्ट इट इन टू द सिंपल फ्रीक्वेंसी सीरीज. तो मोर देन 0 है तो हम यहाँ पर 0 to 2
मोर देन टू, तो टू टू फोर, फोर टू सिक्स, टू टू का डिफरेंस लेकर के 6 to 8, इस तरह से हम अपनी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी सीरीज को सबसे पहले सिंपल फ्रीक्वेंसी सीरीज में कन्वर्ट कर लेंगे, देन वी सॉल्व द क्वेश्चन एंड फाइंड आउट द अर्थमैटिक मीन. नेक्स्ट इज द वेटेड अर्थमैटिक मीन. वी हैव रेड अबाउट द सिंपल अर्थमैटिक मीन, एंड इन द सिंपल अर्थमैटिक मीन इट इज अज्यूम दैट ऑल द आइटम्स इन द सीरीज आर ऑफ इक्वल इंपॉर्टेंस. नाउ वी विल स्टडी अबाउट द वेटेड मीन, वेटेड अर्थमैटिक मीन. इट इज द वी कैन से इट इज द एवरेज व्हेन डिफरेंट आइटम्स ऑफ द सीरीज आर गिवन डिफरेंट वेट्स अकॉर्डिंग टू देयर रिलेटिव इम्पॉर्टेंस. इम्पॉर्टेंस के अकॉर्डिंग हम हर आइटम को अलग अलग वेट्स जब दे देते हैं, देन हाउ कैन वी फाइंड आउट द अर्थमैटिक मीन, दैट वी विल सी इन दिस. एंड इफ ऑल द आइटम्स आर नॉट ऑफ इक्वल इम्पॉर्टेंस, देन वी विल वेटिंग ऑफ डिफरेंट आइटम्स बिकम नेसेसरी. तो हम जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में एक स्टूडेंट के पास में बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, तो 5 सब्जेक्ट्स तो आपके मेन सब्जेक्ट्स हो जाते हैं. देन आपके पास में एक दो ऑप्शनल और होते हैं जिन पे आपको ग्रेडिंग मिलती है, तो वो इतने इम्पोर्टेंस के नहीं होते हैं. तो कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस के होते हैं, तो उनको हम अगर वेटेज के अकॉर्डिंग यहाँ पर सीरीज में शो करते हैं और वेट्स उनका देते हैं अकॉर्डिंग टू देयर इम्पोर्टेंस, देन वी कैन ऑल्सो कैलकुलेट द अर्थमैटिक मीन ऑफ दैट सीरीज बाई यूजिंग दिस फॉर्मूला. एक्स बार इज इक्वल्स टू समेशन ऑफ वेट इंटू एक्स डिवाइड बाय समेशन ऑफ वेट. वेरी सिंपल मैथड हेयर ऑफ कैलकुलेटिंग द इलस्ट्रेशन वी आर डूइंग हेयर. इसमें आपको वेट गिवन होगा वेटेड अर्थमैटिक मीन में. फॉर एग्जाम्पल आइटम्स आर गिवन, आइटम्स के अपने वेट गिवन होंगे अकॉर्डिंग टू देयर इम्पोर्टेंस. तो यहाँ पर मान लीजिए हमारे पास में ये आइटम्स गिवन है 10, 15, 20, 25, 30 एंड 35. ये सीरीज गिवन है. अब इनका वेट्स भी गिवन है हमें 6, 9, 4, 10, 5 एंड 2. इस तरह से हमें वेट गिवन है. तो हम इसमें अर्थमैटिक मीन किस तरह से फाइंड आउट करेंगे. हमारा फॉर्मूला हमने अभी देखा, हमें यहाँ पर फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमें चाहिए डब्ल्यू एंड एक्स. दिस इज द डब्ल्यू और ये आइटम्स को हम एक्स डिनोट कर रहे हैं, तो भी मल्टीप्लाई बोथ ऑफ देम. तो ये हमारे पास में आ जाएगा 60, 135, 80, 250, 150 एंड 70. अब हम इनका समेशन कर लेंगे, समेशन ऑफ वेट एंड समेशन ऑफ डब्ल्यू एक्स. समेशन ऑफ वेट जब हम इन सबको ऐड करेंगे वी विल गेट द 36, 36 विल गेट. और यहाँ पर हमें समेशन ऑफ डब्ल्यू एक्स करने पर वैल्यू मिलेगी इन सबको ऐड करने पर 745. सिंपली वी विल पुट इन दिस फॉर्मूला समेशन ऑफ डब्ल्यू एक्स डिवाइड बाय समेशन ऑफ डब्ल्यू, 745 डिवाइड बाय 36. व्हेन वी डिवाइड इट वी विल गेट द आंसर 20.36. दिस इज द वेटेड अर्थमैटिक मीन.